एक सुंदर जंगल में एक छोटा सा और जिज्ञासु सांप रहता था जिसका नाम सिमी था सिमी का रंग भूरा था और उसकी पूंछ मुलायम और घनी थी वह हमेशा जंगल के हर कोने को खोजने का शौक रखता था लेकिन एक चीज थी जो सिमी को हमेशा डराती थी ऊंचाई जंगल में सबसे ऊंचा पेड़ बहुत दूर खड़ा था जिसकी शाखाएं बादलों तक पहुंचती थीं। जंगल के सारे जानवर इस पेड़ पर चढ़ना पसंद करते थे पक्षी उसकी शाखाओं पर बैठते खरगोश उसके नीचे खेलते और हिरण उसकी छाव में सोते लेकिन सिमी जो ऊंचाई से डरता था कभी भी उस पेड़ पर चढ़ने का ख्याल भी नहीं करता था एक दिन जंगल में एक तेज़ आवाज़ गूंजी यह एक तूफान था जो तेज़ी से आ रहा था काले बादल मंडरा रहे थे सारे जानवर घबराए और शरण की तलाश करने लगे सिमी का घर जो एक छोटे से पेड़ में था अब सुरक्षित नहीं था सिमी का दिल तेज़ी से धड़कने लगा क्योंकि तूफ़ान पास आ रहा था उसने सोचा कि जंगल का सबसे सुरक्षित स्थान उस ऊंचे पेड़ की ऊपरी शाखा था लेकिन वह वहां कैसे पहुंचेगा वह हमेशा ऊंचाई से डरता था गहरी सांस लेकर सिमी ने तय किया कि इस बार वह अपने डर का सामना करेगा वह तेज़ी से पेड़ की ओर दौड़ा और उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था शुरुआत में उसके पैरों ने कांपना शुरू किया जब वह पेड़ चढ़ने लगा लेकिन जैसे जैसे वह ऊपर बढ़ा उसे एक अजीब सी खुशी का एहसास हुआ वहां से दृश्य बहुत सुंदर था वह पूरे जंगल नदियों और दूर के पहाड़ों को देख सकता था उसने अपने आप पर गर्व महसूस किया आखिरकार लंबी चढ़ाई के बाद सिमी पेड़ की सबसे ऊंची शाखा पर पहुंच गया तूफ़ान तेज़ हो रहा था लेकिन सिमी सुरक्षित था हवा तेज़ी से चल रही थी और बारिश की बूंदें तेज़ हो गई थीं लेकिन सिमी को बहादुरी और ताक़त का एहसास हो रहा था उस दिन के बाद सिमी अब कभी भी ऊंचाई से नहीं डरा उसने अपने डर का सामना किया और सीखा कि कभी कभी बहादुरी ही वह चीज़ है जो हमें हमारे डर को हराने में मदद करती है